आदाब दोस्तों, मैं मोहम्मद मनीर आलम आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, जिसमें आज हम जानेंगे एलेक्स जूनियर के बारे में। एलेक्स जूनियर एक कफ सिरप है जो बच्चों में होने वाली खांसी को ठीक करने के लिए शिशु रोग विशेषज्ञ द्वारा दिया जाता है। ये एक फाइल 60 ml का पाया जाता है, जिसका MRP 114 रुपये है और ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा इसका मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 5 मिलीग्राम पर 5 ml और दूसरा क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट 2 मिलीग्राम पर 5 ml मिलाया गया है। एक्चुअली एलेक्स जूनियर ड्राई कफ की दवा है, लेकिन दूसरी तरह के खांसी को भी ठीक करने के लिए एलेक्स जूनियर सस्पेंशन का यूज किया जाता है। ड्राई कफ यानी बच्चों के खांसी के बाद भी बलगम का बाहर नहीं निकलना, बलगम श्वास नली में चिपका रहना, छाती से साए साए या घर घर की आवाज़ें आना, इस तरह के खांसी को ठीक करने के लिए बच्चों में एलेक्स जूनियर यूज किया जाता है। एलेक्स जूनियर में क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट मिला होने के कारण ये सर्दी वाली खांसी और साथ में छींके आना या फिर एलर्जिक वाली खांसी को भी ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। एलर्जी डस्ट, स्मोक और स्मेल से भी हो सकता है। इसके अलावा भी बच्चों में दूसरी प्रकार के खांसी को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है, जैसे बच्चों के गले में सुरसुरी होकर खांसी आना, बिना बलगम का खांसी आना, बदलते मौसम के कारण खांसी आना। इस कंडीशन में भी एलेक्स जूनियर सस्पेंशन यूज किया जाता है। दोस्तों, अब जान लेते हैं एलेक्स जूनियर के डोज के बारे में। 1 साल से लेकर 2 साल तक के बच्चों के लिए 1.25 ml से लेकर 2 ml तक यूज किया जाता है। 2 साल से लेकर 3 साल तक के बच्चों के लिए 2 ml से लेकर 2.5 ml तक यूज किया जाता है और 3 साल से लेकर 5 साल तक के बच्चों के लिए 2.5 ml से लेकर 4.5 ml तक दिया जाता है। साइड इफेक्ट्स ऑफ एलेक्स जूनियर। एलेक्स जूनियर के यूज करने पर किसी को आलस या नींद जैसा लग सकता है। एलेक्स जूनियर लेने से पहले अपने नज़दीकी शिशु रोग विशेषज्ञ से संपर्क करें और कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर से संपर्क अवश्य करें। वीडियो देखकर दवा यूज करना हेल्थ के लिए हार्मफुल हो सकता है। ये वीडियो जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए बनाया गया है। हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा। थैंक यू वॉचिंग फुल वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।